हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपसे कुछ किचन टिप्स शेयर करने जा रही हूँ जो मैं अपनी लाइफ पे अप्लाई करती हूँ। अगर आपको पसंद आए तो आप भी ये फॉलो कीजिएगा। यहाँ पे मैंने कुछ वेजिटेबल्स जो है वो वॉश करके रखे हुए हैं। इसके लिए आप नॉर्मल वाटर यूज़ कर सकते हैं या फिर उसमें विनेगर डाल के यूज़ कर सकते हैं। इसमें ये ग्रीन वेजिटेबल्स हैं, इसमें ये पालक के पत्ते हैं। पालक को ये होने देना है। फिर ड्राई होने के बाद इसको कट करके हमने फ्रीजर एरिया पे रखना है। वैसे ये धनिया के पत्ते हैं, ये अराउंड 15 डेज आपको चल जाएंगे। वैसे ये कुछ और वेजिटेबल्स हैं, ये अच्छे से धुले हुए हैं, ये सूखने के लिए अभी रखे हुए हैं। हमने सारा जो है वेजिटेबल जो है धुलने के बाद सूखने के बाद ही स्टोर करना है। वैसे ये कुछ फ्रूट्स हैं, उसमें से खराब वाले हमने हटा देने हैं, जो अच्छे हैं वही हमको फ्रिज पे स्टोर करना है, ताकि हमारा फ्रूट्स वेजिटेबल्स जो है ज़्यादा दिन तक हेल्दी रहे, ज़्यादा दिन तक फ्रेश रहे। थैंक यू।